Okay, students, we have completed the male reproductive system and the female reproductive system. Now we are going to start with fertilization and implantation. As you know, the zygote formation results into fertilization, and the fertilized zygote has to implant into the uterus wall, basically the uterine wall, which is known as implantation. Fertilization and implantation. During copulation, the semen, means the sperm and its secretion, and the secretions of the accessory glands are released by the penis inside the vagina, and this process is known as insemination. Insemination is the process of release of semen into the vagina, and then further the sperms take some part and then reach to the site of fertilization. Fusion of sperm with ovum is called fertilization. It occurs in the ampullary region of the fallopian tube. As we have seen that fallopian tube has three regions, fundus, ampulla and isthmus. The site of fertilization is the ampullary region of the fallopian tube. As you can see that these are the sperms which are released into the vagina. They are taking up the pathway to the site of fertilization. These are the sperms. They are crossing up the uterine cavity. After crossing up the uterine cavity, they are reaching the ampullary isthmic junction, and they are resulting up into the fertilization after that. Sperms come into the vagina, then to the cervical canal, then to the uterus, then to the isthmus, and then to the ampulla. And we know that the pathway of ovum is same as well. Ovum comes out from the ovary, and from the ovary it moves to the fimbriae, it moves to the infundibulum, and then it moves to the ampulla. Both ova and sperm, when they reach to the ampullary region, this is the site of fertilization. The fertilization is occurred. Now, in this diagram, you can see this is the sperm, basically the head of the sperm. The head of the sperm is the only one that penetrates into the ovum and then is responsible for its fertilization. Fertilization happens only if ovum and sperm are transported simultaneously. So all copulations do not lead to fertilization and pregnancy, but there is a chance of that every copulation may lead to fertilization and then eventually into the pregnancy. But for this, we know that both ovum and the sperm need to be at the site of fertilization. We have seen the structure of the ovum. Sperm contacts with the zona pellucida. It induces changes in the membrane that block the entry of the additional sperms into it. Zona pellucida induces a membrane which blocks the entry of the additional sperms into it. The secretions of the acrosome help the sperms to enter the egg cytoplasm via zona pellucida. Now, acrosomal region of the sperm has to reach to the cytoplasm of the ovum via zona pellucida and plasma membrane. This causes second meiotic division of the secondary oocyte to form an ovum and second polar body. Now,
we have read that the secondary polar body is formed, and the ovum is stuck at the meiosis two, prophase one of the meiosis one phase, and जो फर्दर उसकी डिवीजन होती है वो कहां पे होती है, वो होती है व्हेन देयर इज फर्टिलाइजेशन। तो जब अब ये फर्टिलाइजेशन हो गई तो ओवम ओटिड एंड सेकेंडरी पोलर बॉडी में डिवाइड हो जाता है, सेकेंड मियोसिस उसकी कंप्लीट हो जाती है। नाउ द हैप्लॉइड न्यूक्लियाई ऑफ द स्पर्म एंड द ओवम फ्यूज टुगेदर टू फॉर्म अ डिप्लॉइड जायगोट। नाउ द जायगोट इज फॉर्मड बाय द फर्टिलाइजेशन of the sperm and the ovum. Now, एक बार जब zygote form हो गया, it has to undergo a lot of meiotic divisions, and ultimately it starts to move towards the uterus. Zygote undergoes meiotic divisions, cleavages. Meiotic divisions of zygote को cleavage बोलते हैं. Cleavage divisions basically that are occurring in the zygote starts as it moves through isthmus towards the uterus and forms 2, 4, 8, 16 daughter cells called blastomeres. Blastomeres kya hota hai? First of all, zygote is one cell stage, then two cell stage aati hai, then four cell stage aati hai, then 8 cell stage aati hai, then 16 cell stage aati hai, ultimately blastocyst is formed. These 2 to 16 cells ki jo ye stages hoti hai, inko hum kya bolte hain, inko hum bolte hain blastomeres. These are the blastomeres. Embryo within this 8 to 16 blastomeres is called a morula. इसके अंदर वाले जो ये सेल्स हैं, ये एम्ब्रियो है जो, इसको हम क्या बोलते हैं, मोरूला बोलते हैं। 8 एंड 16 सेल वाले ब्लास्टोमियर्स के अंदर जो एम्ब्रियो है उसको हम मोरूला बोलते हैं। एंड आफ्टर ऑल मोरूला है जो वो डिवाइड करता रहता है, ब्लास्टोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। ब्लास्टोसिस्ट में आप देख सकते हो 32 सेल्स है, क्योंकि 16 सेल्स के बाद हमारी ब्लास्टोसिस्ट स्टेज आई है, एंड देयर इज अ डेवलपमेंट ऑफ अ कैविटी। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट। इन द ब्लास्टोसिस्ट द ब्लास्टोमियर्स आर अरेंज्ड इनटू एन आउटर लेयर एंड एन इनर सेल मास अटैच्ड टू द ट्रोफोब्लास्ट। ब्लास्टोसिस्ट में जो ब्लास्टोमियर्स हैं उनमें दो लेयर्स होती हैं, आउटर ट्रोफोब्लास्ट एंड इनर सेल मास attached to the trophoblast. The trophoblast layer gives nourishment to the inner cell mass. ये जो trophoblast layer है वो किसको nourishment देती है, inner cell mass को, and it gets attached to the endometrium of the uterus. Blastocyst में blastomeres बाहर वाली साइड आउटर लेयर में अरेन्ज होते हैं, एंड इनर जो उसका सेल होता है उसको क्या बोलते हैं, trophoblast बोलते हैं। उसके दो पार्ट्स होते हैं, ब्लास्टोसिस्ट के दो पार्ट्स होते हैं, द आउटर ट्रोफोब्लास्ट एंड द इनर सेल मास अटैच टू द ट्रोफोब्लास्ट। अब ये ब्लास्टोसिस्ट है जो एंडोमेट्रियम से अटैच हो जाता है। अब इसको न्यूट्रिशन कहां से मिल रहा है, जो ट्रोफोब्लास्ट है दैट इज गिविंग नरिशमेंट टू द इनर सेल मास, and the inner cell mass is the true that is going to change up into an embryo. The inner cell mass gets differentiated into three germ layers. Inner cell mass jo hai wo three germ layer mein convert ho jata hai, as we know that human beings are triploblastic in nature. These three germ layers are
outer ectoderm, middle mesoderm and inner endoderm. इस थ्री लेयर जहां पे एम्ब्रियो के थ्री लेयर्स आ जाते हैं एक्टोडर्म एंडोडर्म एंड मेसोडर्म इसको बोला जाता है गैस्ट्रुला. नाउ द ब्लास्टुला इज फॉर्म्ड एंड द ब्लास्टुला इज बेसिकली कन्वर्ट इनटू द ग्रास्टुला. द ब्लास्टोसिस्ट था दैट वाज फॉर्म्ड फ्रॉम द मोरुला एंड नाउ वो किस में कन्वर्ट हो गया है गैस्ट्रुला में. Now, this is the endometrium. This is the uterine wall. This is the uterine cavity. And this is the blastocyst that is getting attached to the uterine wall. And this is the endometrium that is again growing around the blastocyst. And surrounding the embryo. After attachment, जब ये ग्रास्टुला अटैच जब ये ब्लास्टोसिस्ट बेसिकली अटैच हो जाते हैं यूटेराइन वॉल के साथ यूटेराइन सेल्स डिवाइड हो जाते हैं एंड दे कवर अप द ब्लास्टोसिस्ट. एज अ रिजल्ट ब्लास्टोसिस्ट है जो वो एंडोमेट्रियम के अंदर इम्बेड हो जाता है एंड पूरे प्रॉपरली अटैच हो जाता है. इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं इम्प्लांटेशन. एंड इम्प्लांटेशन इज द प्रोसेस दैट इज द फर्स्ट स्टेप टू द प्रेगनेंसी जिसमें प्रेगनेंसी के सिम्टम्स होते हैं. नाउ यू कैन सी द सेकेंडरी ओसाइट. दिस इज द सेकेंडरी ओसाइट. इसमें स्पर्म आके क्या कर देते हैं इसको फर्टिलाइज कर देते हैं. स्पर्म एंड एग न्यूक्लियस मिल रहा है एंड जायगोट फॉर्मेशन कर रहा है. द जायगोट इज फॉर्म्ड. जायगोट फिर डिवाइड करता है टू सेल स्टेज में फोर सेल स्टेज में एट सेल स्टेज में देन मोरुला में बन जाता है. जब वो मोरुला होता है तो वो यूटेराइन कैविटी में एंटर कर जाता है. जब वो ब्लास्टोसिस्ट होता है तो वो यूटेराइन कैविटी में इम्प्लांट हो जाता है अटैच हो जाता है एंड दिस इज द इम्प्लांटेड ब्लास्टोसिस्ट बेसिकली. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट. आफ्टर इम्प्लांटेशन व्हेन वंस द इम्प्लांटेशन टेक प्लेस द फिंगर लाइक प्रोजेक्शन कोरोनिक विलाय अपीयर ऑन द ट्रोफोब्लास्ट. ट्रोफोब्लास्ट कौन सी लेयर है ये आपको याद रखनी है. ब्लास्टोसिस्ट के बाहर वाली जो लेयर है दैट इज द ट्रोफोब्लास्ट जो इनर सेल मास को न्यूट्रिशन देती है. इनर सेल मास थ्री जर्म लेयर्स के अंदर कन्वर्ट हुआ है. ट्रोफोब्लास्ट के ऊपर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आ जाते हैं एंड वहां पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में यूटेराइन टिश्यू एंड मेटर्नल ब्लड है जो बेसिकली न्यूट्रिशन एक्सचेंज में हेल्प करता है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. फिंगर लाइक प्रोजेक्शन का नाम क्या है वो कहां पे अपीयर होते हैं क्यों अपीयर होते हैं. द कोरियोनिक विलाय एंड यूटेराइन टिश्यू आर इंटर डिजिटेटेड टू फॉर्म प्लेसेंटा. अब ये जो कोरियोनिक विलाय है एंड यूटेराइन टिश्यू है ये इंटर डिजिटेटेड है एंड ये क्या बना देते हैं प्लेसेंटा बना लेते हैं. मतलब कि सी ये हो गया कोरोनिक विलाय एंड उसके अंदर क्या हो गया हमारा यूटेराइन कैविटी. इंटर डिजिटेटेड का मतलब होता है जैसे हम फिंगर्स को क्रॉस कर लेते हैं आपस में दोनों हैंड्स की फिंगर को क्रॉस कर लेते हैं उसको बोलते हैं इंटर डिजिटेशन जिससे इनका दोनों का बॉन्ड जो हो गया वो स्ट्रॉन्ग हो गया. प्लेसेंटा इज अ स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट बिटवीन एम्ब्रियो एंड द मैटर्नल बॉडी. प्लेसेंटा दिस इज द प्लेसेंटा पार्ट
This is a functional and the structural unit between embryo and the maternal body responsible for the exchange of materials and nutrients. Now, placenta बच्चे से कहाँ पे attached होता है? With the help of this umbilical cord. It transports substances to and from the embryo. अम्बिलिकल कॉर्ड है जो प्लेसेंटा से न्यूट्रिएंट्स लेने के बाद वो एम्ब्रियो से वेस्ट मटेरियल ले आती है एंड जो यूजफुल मटेरियल है मदर से वो एम्ब्रियो तक पहुंचा देती है. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ प्लेसेंटा? बेसिकली प्लेसेंटा के फंक्शंस क्या है? प्लेसेंटा एक्ट्स एज अ बैरियर बिटवीन द फीटस एंड मदर. ऑफ कोर्स देयर इज अ बैरियर बिटवीन द फीटस. फीटस मींस द ग्रोइंग बेबी एंड द मदर. ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स, सब चीजों का सप्लाई क्या है? मदर से लेके फीटस तक कौन करता है? प्लेसेंटा. प्लेसेंटा ही कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करता है एंड अदर एक्सक्रीटरी वेस्टेस को फीटस से रिमूव करता है. प्लेसेंटा एक्ट्स एज एन एंडोक्राइन ग्लैंड. इट सेक्रीट्स ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन एंड ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन एंड रिलैक्सिन. ये सारे हॉर्मोन्स हैं. उनमें से ये वाले जो हॉर्मोन्स होते हैं बेसिकली द HCG हॉर्मोन, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन. दिस इज द फर्स्ट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रेगनेंसी हॉर्मोन. एंड देन लैक्टोजन. लैक्टोजन हॉर्मोन जो है HPL बेसिकली इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क इन द मैमरी ग्लैंड. ये भी प्रेगनेंसी के टाइम में सिक्रीट होता है इन साइड द मदर एंड ये मिल्क प्रोडक्शन के लिए इंपॉर्टेंट होता है. रिलैक्सिन इज ऑल्सो सिक्रीटेड बाय ओवरी. ओवरी क्या करती है? रिलैक्सिन भी सिक्रीट करती है. रिलैक्सिन सिक्रीट करने की वजह से जो बेबी का बर्थ है दैट इज इजिली टेकिंग प्लेस. नाउ ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एस्ट्रोजेंस, प्रोजेस्टेरॉन्स, कॉर्टिसोल, प्रोलैक्टिन, थायरोक्सिन, ये वाले भी जो होते हैं हॉर्मोन्स वो मेटर्नल ब्लड में इंक्रीज हो जाते हैं. एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन तो इंक्रीज होते ही हैं बिकॉज दे कीप ऑन मेंटेनिंग द प्रेगनेंसी. अगर इन वाले हॉर्मोन्स का अमाउंट कम हुआ, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, कॉर्टिसोल, प्रोलैक्टिन, थायरोक्सिन, देन इट विल बी हार्मफुल फॉर द मदर बेसिकली. इसीलिए इनका अमाउंट मेटर्नल ब्लड में इंक्रीज हो जाता है. एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यू हैव टू रिमेम्बर दिस, क्योंकि यही क्वेश्चन आ सकता है दैट विच हार्मोन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर वॉट एंड वो मदर बॉडी को कैसे इफेक्ट कर रहा है. दे सपोर्ट द फीटल ग्रोथ, मेटाबॉलिक चेंजेस इन द मदर एंड मेंटेन प्रेगनेंसी. ऑफकोर्स ये प्रेगनेंसी मेंटेन करने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं बिकॉज ये बेबी की हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं. अब हमने एनिमल किंगडम वाले चैप्टर में पढ़ा था दैट द जर्म लेयर्स गिव राइज टू ऑल द टिश्यूज ऑफ द बेसिकली ऑल द ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी. कई ऑर्गन्स होते हैं दे आर एक्टोडर्मल इन ओरिजिन, कई एंडोडर्मल, कई मेसोडर्मल. जैसे नॉटोकॉर्ड इज द एंडोडर्मल इन ओरिजिन, सॉरी मेसोडर्मल इन ओरिजिन. लाइक दैट हमारा हर ऑर्गन जो होता है दैट इज ये अरोज हुआ है एक्टोडर्म से, एंडोडर्म से और मेसोडर्म से. Stem cell in the inner cell mass have the potency to give rise to all tissue and organ. Stem cells जो होते हैं उनमें potential होता है, potentia होता है कि वो किसी भी cell में, किसी भी tissue में, किसी भी germ layer में convert हो सकते हैं. Now as you know what is gestation period? Gestation period is the time from the implantation up to the delivery of the baby. This lasts for 9 months. For cats it's 2 months, for dogs it is 2 months, and for elephant it is 21 months. Gestation period is the definition of pregnancy period in various mammals and it varies from person to person.
After 1 month of pregnancy, the heart is formed. At the end of the second month, the limbs, basically the arms and the legs and digits, start to form. End of the 12 weeks, that is the first trimester, major organs like limbs, external genitalial organs are well developed. First trimester ke time pe external jo genitalial organs hain, basically is the baby male or female, ye wale sare organs banne shuru ho jate hain. Fifth month mein first fetus and appearance of hair occurs on the head. सिर पे बाल आने शुरू हो जाते हैं इन द फर्स्ट मंथ एंड बेबी की मूवमेंट जो है वो होनी शुरू हो जाती है. एट द एंड ऑफ 24 वीक्स दैट इज सेकेंड ट्राइमेस्टर बॉडी इज कवर्ड विद फाइन हेयर आईलिड्स सेपरेट एंड आईलैशेस आर फॉर्मड. आईज में से आईलिड सेपरेट हो जाती है एंड आईलैशेस है वो फॉर्म हो जाती है. एंड एट द यू नो थर्ड ट्राइमेस्टर द बेबी इज रेडी फॉर डिलीवरी. This is very interesting and very important to know that it is so beautiful. Everything is so beautiful in the way that is it is organized. कैसे चल रहा है ये system? First month से लेके 9 months में एक full life पूरी born हो रही है and it is really incredible, incredible for human beings. Parturition and lactation. Parturation क्या होता है? Parturation is the process by which the baby is born. The process of giving birth to young ones. This process is known as the labor in normal language and parturition in the case of medical language. जब baby पूरी तरह से तैयार हो जाता है, develop हो जाता है, तो baby ही एक ऐसी चीज है जो signal भेजता है brain को that now the baby is ready for the delivery. This mechanism is induced by neuroendocrine mechanism. Neuro मतलब brain को, endocrine mechanism का मतलब है कि जो endocrine जो baby है basically वो एक endocrine gland की तरह act कर रहा है जिससे parturition हो रही है. The signals from the fetus and the placenta induce mild uterine contraction, जिसको हम fetal ejection reflex बोलते हैं. अब fetus क्या करता है? Fetus ही placenta से की help से uterine contractions करवाना शुरू कर देता है. ये जो uterus वाला part है, basically it starts contracting and relaxing. जब ये कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स होना शुरू हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं दैट दिस इज अ लेबर पेन. एंड इसी वजह से क्या होता है, ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है. ऑक्सीटोसिन मेटर्नल पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है. ये हार्मोन सिर्फ तब रिलीज होता है जब एक बेबी की डिलीवरी होने वाली होती है. यही हार्मोन मेन प्रेगनेंसी हार्मोन होता है जो बेबी की डिलीवरी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है. Oxytocin causes stronger uterine contractions, which in turn stimulate further secretion of oxytocin. देखो ये क्या प्रोसेस है, ये है कि okay, let me write this for you. Uterine contractions जितनी ज्यादा होंगी उतना ज्यादा oxytocin secrete होगा. जितना ज्यादा oxytocin secrete होगा उतना ज्यादा uterine contractions होंगी. जितनी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होगी उतना ऑक्सीटोसिन, अगेन यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन. ये प्रोसेस चलता रहेगा, ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक बेबी की डिलीवरी नहीं हो जाती. हमें पता है कि फीटस इज एक्टिंग एज अ रिफ्लेक्स. जब बेबी की एक बार डिलीवरी हो जाएगी तो ये सारे सिग्नल्स आने बंद हो जाएंगे एंड इवेंचुअली ये ऑक्सीटोसिन एंड यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन बंद हो जाएंगी एंड द बेबी इज डिलीवर्ड नॉर्मली. ये जो हार्मोनल एक्शन है, हार्मोनल एक्शन का मैकेनिज्म है बेसिकली, ये इसीलिए है ताकि बेबी की डिलीवरी जो है वो इजीली हो सके. दिस इज अ रूल ऑफ द नेचर.
Oxytocin causes stronger uterine muscle contractions, which in turn stimulate further secretion of oxytocin. This cycle keeps on repeating and repeating and repeating. तब तक repeat होता रहता है जब तक बच्चे की delivery नहीं हो जाती. एक बार बच्चे की डिलीवरी हो गई तो यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन भी बंद हो जाएंगे और ऑक्सीटोसिन भी बंद हो जाएगा. दिस प्रोसेस इज कंटिन्यूड लीडिंग टू द एक्सपल्शन ऑफ द बेबी आउट ऑफ द यूटेरस थ्रू द बर्थ कैनाल. नाउ व्हाट इज द बर्थ कैनाल? बर्थ कैनाल वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है. व्हाट इज द बर्थ कैनाल? द वजाइना इज द बर्थ कैनाल. द डिलीवरी ऑफ द बेबी अकर्स थ्रू द वजाइना. वजाइना के अंदर से बेबी बर्थ कैनाल से बाहर निकलता है. क्यों निकलता है? कौन से हॉर्मोन्स की वजह से निकलता है? दैट इज ड्यू टू ऑक्सीटोसिन एंड यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस. पार्चुरेशन एंड लैक्टेशन. आफ्टर पार्चुरेशन द अम्बिकल कॉर्ड इज कट ऑफ. पार्चुरेशन का मतलब क्या होता है? लेबर होता है बेसिकली, जिस प्रोसेस से बेबी जो है वो बॉडी मदर की बॉडी से बाहर एक्सपेल आउट हो जाता है थ्रू द बर्थ कैनाल. This process is known as parturition. जब एक बार बच्चा बाहर आ गया तो उसकी जो umbilical cord है वो cut की कर दी जाती है. And umbilical cord जो होती है that is connected to the mother as well as the child. And ये placenta से जुड़ी होती है. And ये basically nutrition provide कर रही होती है baby को. The placenta and remnants of umbilical cord are expelled from the maternal body after the parturition. It is called after birth. This is the basically ये placenta है जो बच गया है. I should not show this to you. Okay, that was really embarrassing and difficult for me to show. है ना, वो placenta था जो baby का, बेबी के पैदा होने के बाद जो रिलीज आउट हो गया था फ्रॉम द बॉडी. नाउ द मेमरी ग्लैंड्स प्रोड्यूस मिल्क टुवर्ड्स द एंड ऑफ द प्रेगनेंसी. एंड ऑफ द प्रेगनेंसी मतलब 7th टू 9th मंथ में मिल्क ग्लैंड सेक्रेट करना शुरू कर देते हैं मिल्क को. एंड जब एक बेबी पैदा हो जाता है तो मिल्क ग्लैंड्स भी जो होते हैं वो फुली डेवलप होते हैं. एंड इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? लैक्टेशन. जब बेबी का बर्थ हो जाता है येलोइश मिल्क इज प्रोड्यूस्ड एंड दिस मिल्क इज वेरी वेरी रिच इन इम्यूनोग्लोबुलिंस. इम्यूनिटी को इंक्रीज करने के लिए बेबी की बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. इसको क्या बोला जाता है? दिस इज नोन एज द कोलोस्ट्रम. इट कंटेन्स सेवरल एंड लॉट्स ऑफ एंटीबॉडीज. दीज एंटीबॉडीज आर एसेंशियल फॉर अ न्यूबॉर्न बेबी टू डिवेलप इट्स रेजिस्टेंस फॉर the various diseases. इसीलिए बोलते हैं कि जब एक बेबी का बर्थ होता है तो उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है टू टेक द मदर्स मिल्क. दिस वॉज ऑल अबाउट द प्रेगनेंसी एंड द ह्यूमन रिप्रोडक्शन. ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में फर्स्ट ऑफ ऑल वी रेड अबाउट द रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स. दैट इज द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंड द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. देन उसके बाद हमने गैमेटोजेनेसिस किया था. गैमेटोजेनेसिस के हो जाने के बाद हमने फर्टिलाइजेशन किया था. फर्टिलाइजेशन के बाद आज हमने टॉपिक कंप्लीट कर लिया है एम्ब्रियोनल डेवलपमेंट अप टू द पार्चुरेशन. बहुत सारी टर्म है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चन है जो यहाँ पे बताए गए हैं आज वाली क्लास में. So I hope कि आप ध्यान से पढ़ोगे इस चीजों को, इन चीजों को ध्यान देने की कोशिश करोगे एंड यू विल टेक केयर कि हाँ ये चीजें आपको याद रहे, इन फ्यूचर आपके काम आने वाली ही है. सो एक एक स्लाइड को ध्यान से पढ़ना एंड बेसिकली जो कौन से मंथ में बेबी का कौन सा पार्ट डिवेलप हो रहा है, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे फर्स्ट मंथ में हार्ट डेवलप हो रहा है, लास्ट मंथ में फाइन हेयर आने शुरू हो जाते हैं सेकंड ट्राइमेस्टर की शुरुआत में. एंड एट द एंड ऑफ द 9 months बेसिकली द बेबी इज रेडी फॉर डिलीवरी. टुमारो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर. सो थैंक यू फॉर नाउ.